Today is a first class, and before the starting of today's class, just I wanted to give you my review and my profile. First of all, I would like to say to my profile all of you. So in the my name is Irshad, as you know. I'm basically from Delhi, and around 12 years of experience, which I have worked in a domain as well as a SAP. If you talk about SAP, so around 8 years of experience in SAP FICO. In this 8 years of experience, I work on multiple companies like Genpact, Accenture, IBM, Mercedes-Benz, and so on. And in this 8 years of experience, I work on multiple projects like greenfield projects, support projects, brownfield projects, migration, and so on. Okay, so I have a full knowledge about FICO end-to-end, as well as a controlling. This is a cost accounting, and also this is a fund management. And the last 4 years around is this is the last 4 years also I am giving a training to my batch. Okay, I have a hobby to giving a sharing a knowledge on spreading on my knowledge as well. So in a part time on a Saturday Sunday, just I'm giving a training also. Okay, so currently I am working in a SMST organization and as a FICO consultant or the lead consultant. Okay, in this lead consultant I have worked on multiple projects like a greenfield and migration projects, and here I am handling around handling a team around 8 people of guys. So all are under with me, and I have a task to handle over each and every queries regarding of all projects. Okay, you can see here for meanwhile actually I did a multiple implementation in so many companies, but meanwhile you can see this is a my certificate actually I got those black blockers coming is that is a certificate. Actually last year I implement a project, so I got it this project. My mic is not working properly. Yes sir, sometimes your voice are breaking. Okay, so in the last year I work on the two greenfield projects, so I got it that this is a black one certificate you can see over there. So all this is my certificate which I got it from SAP. ओके okay, आपने देखा होगा कि जो पीछे के जो ब्लैक वाले जो सर्टिफिकेट है ये मेरे को SAP से मिला हुआ है. एक्चुअली द लास्ट ईयर आई हैव इम्प्लीमेंटेड अ टू प्रोजेक्ट्स ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट्स, एंड ये दो ही ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट्स मैंने नहीं किए हैं. इवन बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हैं, बट कहीं कोई कंपनी सर्टिफिकेट देती है, कोई कंपनी सर्टिफिकेट नहीं देती है, कोई कुछ दे देती है, कोई मोमेंटम दे देती है, तो कोई कुछ दे देती है. ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट थिंग है. तो अभी फिलहाल ये था कि ये दो प्रोजेक्ट्स हैं, और साथ में आप देखोगे कि वाइट कलर के दो प्रोजेक्ट्स हैं आपका दो बोथ कॉर्नर में. और ये जो सर्टिफिकेट्स हैं ये SAP का ग्लोबल सर्टिफिकेट है. मे बी आपने सुना होगा कि SAP ग्लोबल सर्टिफिकेशन क्या होता है. ठीक है, तो SAP ग्लोबल सर्टिफिकेशन यही होता है जो ये लास्ट ये दो सर्टिफिकेट्स हैं. एक जो मैंने 2019 में जो कि मैंने क्वालिफाई किया था SAP FICO, और एक अभी बीच में भी किया था, और अभी एक रिसेंटली किया था. बट मैंने अभी यहाँ पे दिस टू सर्टिफिकेट हैज़ बिन पोस्टेड, अभी दो सर्टिफिकेट का है. और मेरे पास और भी सर्टिफिकेट्स हैं जैसे कि बेस्ट ट्रेनर अवार्ड, क्योंकि तो जब मैंने ये करियर अपना स्टार्ट किया था तो फिर वहाँ पे क्या था कि पहले मैं किसी एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग देता था. काफ़ी फेमस नेम था और दिल्ली NCR में है, काफ़ी फेमस नेम है. तो वहाँ पे पहले मैं ट्रेनिंग देता था, फिर वहाँ पे ट्रेनिंग देने के बाद क्या हुआ कि वहाँ पे मेरे को बेस्ट ट्रेनर अवार्ड भी मिला, और उसका भी एक सर्टिफिकेट है, बट अभी नहीं लगाया, लगा दूंगा. ठीक है, तो फिर कुछ समय तक मैंने वहाँ पे ट्रेनिंग दिया, अराउंड 2 ईयर वहाँ पे ट्रेनिंग दिया, कई बैचेस में ट्रेनिंग दिए. देने के बाद कुछ ऐसा कुछ रियलाइज़ हुआ कि आई थिंक मुझे अपना स्टार्ट करना चाहिए. ठीक है, क्योंकि कुछ डिमेरिट्स भी थे ट्रेनिंग्स में मैंने देखा था, जैसे कि इंस्टीट्यूट्स थे तो इंस्टीट्यूट्स का कहना ये था कि यू हैव टू कवर ऑल कोर्सेज इन 2 मंथ. ठीक है, जैसे भी करो एनी हाउ, बट यू हैव टू कवर ऑल दिस कोर्सेज इन 2 मंथ, एंड
आफ्टर 2 मंथ यू हैव टू स्टार्ट अ न्यू बैच. तो अब होता क्या था कि अब 2 मंथ में मेरे को ख़त्म करना था, एक टारगेट होता था. तब वो टारगेट होने की वजह से क्या होता था, मैं तो पढ़ा देता था बट मैंने देखा कि जो स्टूडेंट्स हैं वो स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आ रहा, ठीक है. और मेरा कहना ये है कि जब तक मेरे स्टूडेंट्स जब तक फुल पूरी तरीके से समझेंगे नहीं, उसको समझ नहीं सकते, उसको प्रैक्टिस नहीं करेंगे, एक एक चीज़ कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं होगा तो हाउ कैन दे अचीव अ गुड जॉब. This is not possible to getting a job. But institute का जो motive था वो ये था कि जल्दी जल्दी batches ख़त्म करो और batch ख़त्म करने के बाद जल्दी जल्दी उनके नए batches start करो. और as a trainer मेरे को ये बताया जाता था कि सर आपको जल्द से जल्द ख़त्म करना है, within 2 month में आपको ये ख़त्म कर देना है. तो मैं तो उस समय करता था बट बच्चे वो सक्सेस नहीं होते थे. मेरे को ये कहीं ना कहीं ये फील हुआ कि स्टूडेंट के साथ सही नहीं हो रहा है, ठीक है, और ये गलत है. तो क्यों ना हम अपना स्टार्ट करें. और कुछ और भी रीज़न थे जिसके वजह से मैंने अपना स्टार्ट किया. तो गाइज दिस इज़ एविडेंस, एविडेंस तो बहुत सारे हैं. दिस इज़ एविडेंस विच शोइंग आई एम अ जेन्युइन ट्रेनर. बिकॉज जेन्युइन ट्रेनर कौन होगा यहाँ पे? देखो जेन्युइन ट्रेनर वही होता है जिसके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता है, जिसने कई कंपनीज में और मल्टीपल प्रोजेक्ट्स पे जिसने काम किया होगा, ठीक है, जिसे पता होगा कि हमें क्लाइंट को कैसे डील करना है, जिसे पता होगा कि हमें इम्प्लीमेंटेशन कैसे करना है, माइग्रेशन कैसे करना है, ठीक है. तो जिसने ऑलरेडी खुद किया होगा, ठीक है, वही होगा जेन्युइन ट्रेनर, ठीक है. तो आपके सामने जेन्युइन ट्रेनर है. मैं जॉब भी करता हूँ और साथ ही साथ ट्रेनिंग भी देता हूँ. तो स्पेशली मैं ये बताना चाह रहा था कि आपके पास एक गुड अपॉर्चुनिटी है. आप जो भी चीज़ मैं आपको बताऊंगा, जैसे मैं आपको सीरियस होकर के बताऊंगा, तो मैं चाहूंगा कि आप मेरे स्टूडेंट्स हो, आप लोग भी सीरियस होकर के उसको कैप्चर करो. जैसे जैसे मैं आपको बोलूंगा वैसे वैसे आपको प्रैक्टिस करना है. कुछ दिनों में मैं आपको सर्वर प्रोवाइड करूंगा तो मैं सर्वर भी आपको दूंगा. तो अभी जो भी मैं आपको ट्रेनिंग दूंगा उसकी रिकॉर्डेड वीडियो भी आपको मिलेगी, ठीक है. देन उसके बाद मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा अभी फ़िलहाल, ठीक है. और जो भी क्वेरीज होंगी, आपके व्हाट्सएप ग्रुप भी क्रिएट किया हुआ है, तो आप उस व्हाट्सएप ग्रुप से आपको कोई भी क्वेरीज आती है, कभी भी आती है, 24/7 आप कभी भी कोई भी इशू होगा आप मेरे को वहाँ पे सेंड करो करना वहाँ पे सेंड करना. और सेंड करने के बाद मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि देखो गाइस, होता कुछ यूँ है कि मे बी मंडे टू फ्राइडे हो सकता है कि मैं कहीं पे जॉब पे, मतलब जॉब में हूँ और कहीं मैं स्टक हूँ किसी अर्जेंट वर्क में, या फिर अगर किसी मीटिंग में हूँ तो मे बी वहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है रिप्लाई करने में. बट डोंट वरी, बहुत समय नहीं लगता, ठीक है. जैसे ही मैं नॉर्मली मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, मैं आप लोगों को रिप्लाई कर भी देता हूँ. हमारे बीच में एक पहले की भी एक स्टूडेंट्स है पायल, ठीक है. पायल ने मेरे साथ कुछ, मतलब कुछ ट्रेनिंग ली थी बट किसी रीजन से उनका क्लासेस पूरा नहीं हो पाया था, तो उस समय वो नहीं कैरी ऑन कर पाई. अब लेकिन वो फिर से कैरी ऑन करेंगी. तो हाय पायल, हाय, कैसी हो आप? हेलो पायल, वी आर नॉट गेटिंग योर वॉइस. हेलो, आपकी आवाज़ बहुत ही लो आ रही है. चलो कोई नहीं, तो काम करो, ठीक है. तो फिलहाल के लिए अभी यही था. तो गाइस, जैसे जैसे मैं बताऊंगा आपको ट्रेनिंग करना है और सब कुछ करना है, ठीक है. तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ आज बेसिक फंडामेंटल्स कि SAP क्या होता है, कैसे काम करती है, ठीक है. गाइस, सम ऑफ द गाइस इज अनम्यूट योर सेल्फ, ठीक है. प्लीज mute yourself from your side because you know whenever I am studying to you, so there is a background noise is coming from your side, so actually my mind is going to be diverted. So for meanwhile I'm just going to start a fundamental of SAP. So aaj se start karte hain ki fundamental of SAP hota kya hai, kya hai. So guys, I'm going to share my screen. Or I think already I have shared my screen and recording is also started. Once this classes would be done, you will receive a